Hello everyone, this is Parvinder Jabbar going live. Here is a patient who is having cervical, sciatica and osteoarthritis in both the knees. Now I am going to treat her. She is there. तुझे लाइक देख लो। हाँ देख लेना, लाइक कर देना। आप लिख देना, ये है मेरी बीवी टूटते हुए, ऐसे लिखना। परविंदर के नाम से है ना ये? हाँ जी, सीआर परविंदर देखो। ये देखो, ये मूवमेंट देखो, रेस्ट्रिक्टेड है। ये देखो, एज कितनी है आपकी? 49 49 मेरे से बड़े बात होता है। हाँ, मालूम है मुझे इतना बेटा था समझ में आया। बेटी मेरी 6 में है। कान में पानी नहीं डाला आपने? छोटे छोटे से हैं? कान में पानी डाला? ये चूजेगा आपको। हमको भी निकालना नहीं है। निकल जाएगी? पता नहीं कभी निकाला ही नहीं आज तक। आपका माइंड नहीं खुलेगा ना। ट्राई करेंगे निकालने का उसमें। इसका रिस्क होता है ठीक है। कान कटने का डर रहता है। इसलिए होता है। वैसे भी पकड़ने की इससे ज़्यादा नुकसान भी हो सकता है। ढीला कर दे। जितना ढीला छोड़ेगा उतना वो irritate। आप करती क्या है? तो सर ड्यूटी पे अकेले ही जाते हैं? अपना छोटा सा हाँ तो फिर वो चल जाएगा। टाइम पास। ऐसे कर, पीछे ले जा। हाथ टाइट करो, बॉडी ढीली करो। पीछे हो बैठो। हाँ पीछे आ जाओ। आगे बढ़ो, पाँव नीचे करो, पाँव नीचे करो, बॉडी ढीली करो। खड़े रहो। ओके, एक मिनट। यहाँ पर यहाँ दबा दो।
ले जाओ लेट मुंह अंदर इसमें टिका गुरपुर चरनीला हर संग सहारी हाथ नीचे रिलैक्स
पेपर लगाऊं क्या पेपर लगाया रिलैक्स दर्द हो रहा है दर्द तो मैं करते ही हूँ। बिना दर्द के कुछ शुरू में हैं बिना दर्द चीर फाड़ के दर्द ठीक करे ले अरे मम्मी ढीला छोड़ती है आवाज आती है दो सांस आ गया है ये आलू बन गया है कोई बात पेन है ये सोच के भाई दर्द हो ये चीज तो ठीक मार गया अरे दर्द तो वाली थोड़ा तो वैसे लगा दर्द के आवाज से इनको लगा दर्द होगा इसलिए ठीक मार गया मेरा पेशेंट अब आ गया 5,000 आपके खाते में लिख दो देखो म्यूजिशियन साहब बाहर नहीं आ रहे ये म्यूजिशियन दर्द हो गया ऐसे कर बैठे दर्द हो रहा है ढीला छोड़ दो तो कम होगा सर को दर्द होने वाला है थोड़ी देर में हैं ये ना काफी थोड़ा आवाज नहीं होगी ना सर की इतनी देर तो असर है मैं थोड़ी नजर है वीडियो कहते ले दे के ही वीडियो में हैं कहते ले दे के ही वीडियो में पर ये साथ में इशारा क्यों कर रहे हो हैं इशारा कर रहे हो कहते तोड़ दो जोर से कर दो क्या क्या बात है ये रिलैक्स करो वो कह रहे हैं और तेज करो इशारा कर रहे हैं और तेज करो इसको कर दो मेरे को इशारा कर रहे हैं जैसे मैं दोबारा और तेज और तेज
ढीला छोड़ेगी एक बार में हो जाएगा। जितना ढीला करो, ढीला छोड़ेगी एक बार में हो जाएगा। रिलैक्स करो। घूमो। नहीं हो रहा, अब नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, ढीला करो। ठीक हो गया? रिलैक्स करो। इस पर तो ज़्यादा कोई बताते बात हैं नहीं। जहाँ आपको आई मम्मी। ये ठीक है? हो रहा दर्द नहीं? सर कह रहे हैं यहाँ पे दर्द होता है। हाँ, मतलब ये छूने से हो रहा है। यहाँ पे और ऐसा लगता है मतलब जख्म जैसा होता है, ऐसा फील होता है। ऐसा फील होता है क्यों? ठीक है। ओके। और ये जो ये ना, ये वाला पोर्शन है यहाँ पे थोड़ा और नीचे में। ठीक हो गया। ये ओके। ये बता देते हो ना, ओके। अब वो अभी इधर आ जाओ। यहाँ तो करो, तोड़ते कैसे देखिए आपको पता है? इनको भी ध्यान से देखिए इस बंदे को। ये इनके पति हैं। ये साथ में तोड़वाने में। पेन नहीं दबाओ, इतना दबाना है कि उठाएं बस, ज़्यादा नहीं दबाना। कि मेरे को बड़े दिन में इशारे कर रहे थे तोड़ दो, पर आपने नहीं दबाया। बिल्कुल है। दबा कर रखो, उठाने में। आई मम्मी, दबा कर रखो। आई मम्मी, जरा नहीं छोड़ूंगा। आई मम्मी। ना जब मान लिया बात तो करना ही है। ये ला, हो गया ठीक? एकदम ठीक? अभी तो ठीक लग रहा है, विश्वास नहीं है? अभी तो ठीक लग रहा है, मतलब तो वो दैट इज ऑफ नॉट विश्वास। ये ला, ओके? ये ज़्यादा खराब है। आई मम्मी, आई मम्मी। Relax, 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 relax करो। ठीक है? ठीक है? पेन कहाँ
ढीला छोड़ दो। आधा समझ रहे? आई मम्मी, जल्दी करो आई मम्मी, आई मम्मी। आई मम्मी, आई मम्मी, जल्दी करो, आई मम्मी। देखना, ठीक हो गया? ये, ठीक है? इसका मतलब क्या है? बैठो, कोई बात नहीं, क्या है? ठीक है? बैठो, काम में दिक्कत आ रही है? ठीक है। Relax. ठीक है? ठीक। ठीक है? थोड़ा नीचे हो जाओ। बैठ जाओ, काम पे। बैठ जाओ। बैठ जाओ। अच्छा ऊपर कर। जैसे गाड़ी, बाइक पे बैठते हैं, गाड़ी। बैठो, बैठो, चलो। बैठ जाओ ऊपर से। अब तुम यहाँ पे बैठो। घुटनों पे बैठो, पाँव पे भी बैठो। ठीक है? उठाओ सिर, लेट जाओ। पेट पे हाथ रखो। गहरी सांसें लो। ये ढीला छोड़ो, शरीर ढीला, शरीर नहीं बैठ गई। भूल गई, लेते हुए हाँ बैठ गई, बहुत अच्छा बैठा। हाँ, शरीर ढीला, सांस नहीं रोकनी, शरीर ढीला। शरीर ढीला करो, गर्दन हिली। लेते हो सांस नहीं रोकना।
वैसे ही खड़े हो जाएंगे, ठीक है? रिलैक्स करो। खड़े रहो। देखो चल के। ओके, फिर भी अभी तो बात ठीक हो गई और होप होती है अभी तो ठीक लग रहा, बाद में ठीक रही तो कब तक आता है। लेफ्ट ऑडियंस को कैसा फील कर रही है, कब से प्रॉब्लम थी, क्या सामने जाके नजदीक हो जाए। यहाँ पर हमारा मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। एक्सीडेंट काफी टाइम से मुझे 1 साल से काफी प्रॉब्लम थी और नी में मुझे करीब 12 साल से प्रॉब्लम थी। अभी मुझे काफी अच्छा लग रहा है। कमर में कब से प्रॉब्लम थी, टांग में? टांग में मुझे 1 साल हो गया। 1 साल हो गया। अच्छा, 1 साल से from the last 1 year she was having the sciatica pain and cervical. हाँ जी, सर्वाइकल। कितने साल से? सर्वाइकल भी तो मुझे करीब 1 साल ही। 1 साल। And from the last 12 years she was having the knee pain, and I've been able to fix her problem thanks to Almighty and to Master Chris Leon who has given me this art. Thanks a lot for being there. Are you happy with the treatment? Okay. Good. आजू सर आप बैठो थोड़ी देर, मैं आप एक्सरसाइज करता हूँ। There's another patient who is a magician. You will, after watching his face, you may straight away think, oh, he is a magician. Yeah, he is having a lot of problems, cervical pain over here, this area, and this area, and other. So, inflammation on my shoulders. Okay. और कुछ इसके अलावा? और ये हाथ का भी सुन बोला था। Okay. तो वो मैंने एक्सरसाइज सब कम हो गया। Okay. और तो गर्दन की पोजीशन भी कर से कोई अच्छी करने की कोशिश कर रहा है नीचे जाने और जी नहीं है। चप्पल साइड में बैठो। चलने थोड़ा बहुत तो हाँ चलो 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 टू एंड फ्रो चलते हो। धीरे देखो कंट्रोल से आ जाएगा। पलवल तो सब 2-4 दिन है, बेंगलोर है एक्चुअली में। अच्छा, बेंगलोर में। इसीलिए तो दिलों में आ गए। बेंगलोर आने वाले आप। आइए नेक्स्ट मंथ के लास्ट। ये देखो। मैं 30 तारीख तक हूँ वहाँ पे। कब कितने तक? 30 को चला जाऊँगा शाम। कहाँ? इसी 30 नवंबर को अहमदाबाद वापस। अहमदाबाद जाने का। अहमदाबाद में ये ड्यूटी अहमदाबाद में। तो अहमदाबाद में जा रहे हैं 30 1 2 को मैं मालूम देख लिया मैंने। 30 1 2। देख लिया मैंने अहमदाबाद 30 1 और 2। तो बेंगलोर में क्या करो? बेंगलोर में रहते हैं बच्चे। अरे बच्चे बेंगलोर रहते हैं? ये है पलवल की। अच्छा। मैं हूँ रेवाड़ी का। अच्छा। फ्लैट ले लिया वहीं पे अभी। हरियाणा। बेंगलोर में। हमारा हरियाणा की ओर बताया तो कौन है। और बच्चे वहीं पढ़ रहे हैं अभी तो वहीं इससे पहले वहीं पे थे। बेंगलोर में आना तेरा ट्रांसफर वहीं पे। चाय क्यों लेके बेंगलोर में आना, ठीक है? बिल्कुल बिल्कुल ऑलवेज वेलकम सर, एड्रेस भेज दूंगा। अभी कौन से एरिया में रहते हैं? जलाली में रहते हैं? जलाली नियर इस एयरपोर्ट BH स्टेशन जलाली। हम जाते हैं इंदिरा नगर। हाँ, इंदिरा नगर पास में ही है। बात नहीं पास है। है क्या उधर से? पूरा पास है। ज़्यादा दूर नहीं है। इधर रिलैक्स नीचे कोई प्रॉब्लम नहीं, नीचे कोई बैक नहीं है कहीं। नहीं ये तो मैं से शुरू क्या है ना, बता दो ना। थोड़ा सामान इसकी जैसे बॉडी
इट्स अ काइंड ऑफ कैरेक्टर बट इट्स डिफरेंट। कैरेक्टर एक ही करके निकालते हैं, 1 2 3 4 वहीं पर पड़ा सारे एक ही करके निकाल सकते हैं, है ना। इट्स अ काइंड ऑफ कैरेक्टर बट इट्स डिफरेंट। हम पूरी बॉडी को लाइक करते हैं, कैरेक्टर खाली स्पाइन करते हैं। ओके, हमने घुटने भी कर दिए, हमने सैटिका भी कर दी, हमने सर्वाइकल भी कर दिया, हमने वो भी कर दिया, हमने ये भी कर दिया, वो नहीं करते। Relax। क्या खिलाने वाले हो तुम लोग हैं? आइए तो सही। बात सुनो, इतना आप नहीं चमकाते होंगे फेस जितना हमने आपका चमका दिया। देखो शीशे में जाके, हाँ रियल में देखो, देखो देखो जाओ। देख के आओ, बताओ पॉजिटिव रिपोर्ट देना, बिल्कुल सही, जाओ तो सही। अरे कोई है कंपटीशन में आ जाए वाला है ना, ये नेचुरल में हम कहीं नेचुरल में हम रोल आएंगे, ये भी हम सीन देंगे, ये करेंगे वो करेंगे। इसे ही कहना इसके शोल्डर में इसके सिर्फ स्कैल्प ये देखो, ये गैप है, नीचे देखो, मेरे हाथों पे रखता हूँ, डालो हाथ और मेरे हाथों पे रखो, मेरे हाथों पे, हाँ ऐसे दबा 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 दो, पूरा दबा दो, थोड़ा सा रिलैक्स, हाँ कहीं पे आते हैं, रिलैक्स रिलैक्स। आप भी ऐसे सीधे हो गए, बैठ पीछे रखना, पीछे रखना, यात्रा करना थोड़ी सी कहीं ना कहीं यहाँ आया ना चलो पेश आया पीछे नहीं गिरने देता, दिला सोलो में एकदम रिलैक्स हो जाइए, तब ज्यादा इफेक्ट होगा। बहुत ज्यादा इफेक्टिव है। टाइट जहाँ टाइट हो काम नहीं करता है। नहीं, ऐसा तो कुछ मसल्स का वो खराब होने का खतरा रहता है। लूज होने में आराम से। ले जाओ, फेसिंग का फेस, हाँ ऐसा नहीं इन्होंने ऐसे सोचने की तो अभी तब
इस तरफ नहीं है। तो इस तरफ। ठीक है ना? और चेक कर लो बैठ जा। दोबारा ना ठीक है ना? ठीक है दो साल पूरा छाती में आपने तो सही हो बोल रहा आपको दिक्कत नहीं जी लो बस लो लो ठीक है ओके कहाँ नहीं जा रहा ये बेटा पेन तो देखो हो रही है ना ठीक है अभी मैं बता रहा था नहीं यहाँ की जहाँ मैं पूछ रहा हूँ उसको छोड़ो वहाँ तो कमी है हाँ नहीं अभी दर्द था ना दोबारा इधर है थोड़ी देर पहले थी एक बार काफी लगा ना थोड़ा ऊपर रिलैक्स रिलैक्स साइड में साइड मैं तो पहुंच गया अब तो पहुंचने का एक चल लगा दो उसको सुना कि खाली जितना बंदा रिलैक्स रहेगा बॉडी फ्लेक्सिबल है ना मेरे को मसाज करना पड़ा ना कुछ करना पड़ा और बिल्कुल रिलैक्स छोड़ा हुआ है हाँ सीधा सीधा उत्तर पूर्व की ओर बढ़िए फिर बाएं मुड़ें ये पतला था ये झूले देगा ठीक है सही आर्टिस्ट लगा शक्ल से
पीला पकड़ो क्या? आलू तोड़ दे मेरी मैडम की तो थोड़ी इसको तो भाई हो जाता है आर्टिस्ट है एक आर्टिस्ट का बोल जाए हमारा इसमें तो भी मेरे को ट्रेन करके जाना है थक जाएगा इस तोड़ से हाँ वो तो ऊपर की तरह थक जाएगा तो तोड़ दे नहीं तो मेरे हाथ में ठीक है प्रोफेशनल जागरण में ज्यादा जाता है नहीं हाँ स्कूलों में आर्ट कैलकुलेटर अच्छा मोटे बहन होता है अच्छा को देखते हैं क्या होता है थोड़ा सा इसको सीधा करके देखता हूँ मैं करा इसकी मैं मुझे करूँ ये मैंने खुश हो गई ये आर्टिस्ट बंदा है नहीं जरूर मिलेगी ठीक है थोड़ी हो गई ओके ले आए अच्छी देख तो होने लगी ओके ले हम देख 3 कितने करना अरे दो नंबर पे कितना नंबर है भारी है ज्यादा भारी है ये भी दे ये जस्ट टच कर रहा हूँ उंगली टच कर रहा हूँ ये और ये मैं ले छोड़ दे ये ले उंगली टच कर रहा है ये भी मेरी ठीक है अभी क्यों अभी दिखा अभी दिखा यार उठने का खतरा नहीं उठने का डर नहीं लेती नहीं तूने तो हाथ ही बजा के उठना उठना नहीं दबाओ हाँ ये दबाओ नीचे दबाओ दबाओ ऐसे ही ना पता नहीं ये हो गया सही आप पेट करते बैठ जा हाँ सीधे सीधे कर सकते बैठ सिखा भी लेते हैं आज आपको डॉक्टर बता के भेजते हैं डॉक्टर सी है ना हाँ सांस लेगा सांस लेता रहिए ना पेट छाती में प्रयोग करना हाँ वेरी गुड
साइड में मतलब घूमना है, ऐसे घूमना है, पहले बैठ के फिर पाँव नीचे करते हैं, फिर खड़े होना है, ठीक है? खड़े हो जाओ, रिलैक्स, पेट गोली मार दे, रिलैक्स करो। बिल्कुल ढीला हो गया। तेरे यार ढीले हो गए थे, ठीक है? बैठ, कहीं पे दिक्कत लग रही है बता दो। ये ठीक है। अच्छा, ठीक है, इनका तो थोड़ा बैठ जा, बैठ जा, बैठ जा, थोड़ा सा क्यों लेके जाता है? बैठिए, रिलैक्स कर, रिलैक्स कर, रिलैक्स, बिल्कुल रिलैक्स कर। मैंने भी करवाया इसको। कहीं भी कर दीजिए, तो मेरी तो एक्चुअली पूंछ थोड़ी पकड़ी हुई है, पूंछ की वजह से। उसमें एक बार लगी है, पहले वरना किसी टीम में ठीक कर देते हैं। यहाँ कर रही हूँ। बताइए किसी टीम को अरे कुछ भी करते हैं, एक सेकंड का महसूस करना और सारी जिंदगी दबा दबा के बैठना। हाँ जी, बताओ ऑडियंस को कैसा लग रहा है? 2 मिनट रुक जाओ। 2 मिनट रुक के रिलैक्स। वो जरा भी उसमें प्रॉब्लम दुनिया में जी रहा है। आप एक मुझे मेरे पैर के अंदर ये चीज पूरी दबी हुई थी। ये फिटनेस को लेने वाली चीज थी। अच्छा मुझे कम कर दो।
ओके तू भी दस करना है उसको बाय बाय कर। ठीक लगा? गर्दन रहेगी, शोल्डर बोलते थे। गर्दन में क्या दिक्कत लग रही है? अब तो नहीं लगने की। मन किया ना, अब तो नहीं लगने की। टाइम वेट करता हूँ। नहीं अभी भी लगेगी। स्टिफनेस में दर्द है, परमानेंट ऐसे दर्द है ना। ये रहता ही है। ये अभी अभी शुरू हुई है, पर जब थोड़ा सा पोस्टर ठीक रहता है, ऐसा रहता है तो ठीक रहती है। थोड़ा सा दिन में एक्सरसाइज बताऊंगा वो कंटिन्यू, कुछ ज़्यादा नहीं करते किसी चीज़ को। ज़्यादा करेंगे फिर सॉफ्ट टिश्यूज होते हैं वो क्लियर होते हैं, फिर पेन उल्टा ज़्यादा हो जाता है। हम विद इन लिमिट से करते हैं, इतना कर सकते हैं, अदरवाइज इट माइट बाकी हैपन। पूरी बॉडी लूज होगी। हाँ ठीक है, उनको बताओ, मेरे को भी बता, जैसा फील करें वैसा बताओ। ऐसे में अच्छे तो देख के बताओ। More looser in the shoulders. एक बार 10-15 मिनट का तो ज़्यादा Let's see about the neck in the next few days. He's feeling a little bit stiffness over there. Otherwise, he's all right. I have fixed his problem. He was having a lot of pain over here in the area, thoracic area, along with the shoulder blade, both the sides, and little bit stiffness over there. He will do the exercises, and then he will be all right. Okay. Okay, thank you all guys who are watching me there. Thanks a lot for being there all the time. Thank you. Thank you. Margaret, how are you? Yes, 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 yes. रिंकू ठाकुर किधर गया? ओके, शेखर जी, थैंक्स फॉर बीइंग देयर, watching. Thanks James, as usual. Thank you, thanks a lot. Bye bye everybody.